वेलकम टू रिजवाना's कुकिंग। और आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन बिहारी बोटी, जो बहुत मज़े की बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। लेकिन आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ उसकी खास बात यह है कि उसको बनाने के लिए आपको किसी ग्रिल की, किसी अवन की या किसी बारबेक्यू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो बहुत आसानी के साथ आप अपने रेगुलर चूल्हे पर या स्टोव पर और तवे पर आप बना सकते हैं। तो देखते जाइए कि ये किस तरह से बनेगी और इसके लिए हमें कौन कौन सी इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है वो देख लेते हैं। चिकन बिहारी बोटी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ चिकन ब्रेस्ट और उसको मीडियम साइज की चंक्स में कटवा लिया है। इसको हम सबसे पहले मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ सॉल्ट 1 टीस्पून और हमें चाहिए पिसा हुआ ग्रीन पपाया। इसको मैं ले रही हूँ 3 टेबलस्पून, तो ये भी हम ऐड कर देंगे इसी में। 2 टीस्पून गार्लिक पेस्ट, 2 टीस्पून जिंजर पेस्ट मैं ये भी ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले ये तीनों चीजें डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसमें जाएगा पिसी हुई काली मिर्च, ब्लैक पेपर 1/2 टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च क्रश्ड रेड चिलीज 1/2 टीस्पून, मेरा अपना बनाया हुआ बिहारी कबाब मसाला ये 4 टेबलस्पून है, मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आपको इसकी रेसिपी, इस मसाले की रेसिपी मेरे चैनल पे मिल जाएगी। और इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसी तरह। 1/2 कप प्लेन योगर्ट है ये। इसको मैंने थोड़ी देर के लिए स्ट्रेनर में रख दिया था ताकि इसका सारा लिक्विड जो है वो ड्रेन हो जाए। तो ये बहुत ज़्यादा जैसे थिक हो चुका है। तो ये मैंने तकरीबन 1 कप लिया था, अब ये इस वक्त 1/2 कप से थोड़ा सा ज़्यादा है। इसको हम एक अदर पैन में, इसमें मैं मिक्स करती जाऊंगी सारी चीज़ें। फ्राइड ऑनियन और उनको ग्राइंड कर लिया है मैंने 4 टेबलस्पून। 1.5 टेबलस्पून खसखस, ये पिसा हुआ तकरीबन 3 टेबलस्पून है। 3 टेबलस्पून बेसन, उसको तवे पर अच्छी तरह भून लिया है। सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल 4 टेबलस्पून। बहुत जरा सा 1 चुटकी के करीब हम येलो कलर ले रहे हैं, उससे बहुत अच्छा सा कलर आता है। इन सब चीजों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। तो ये बहुत अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब हम इसको इस चिकन में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अब इसको किसी चीज से कवर करके ढक के रख दें तकरीबन 1 आवर के लिए। फिर इसके बाद हम इसकी बिहारी बोटी तैयार करेंगे। अब इसको 1 घंटा हो चुका है मैरिनेट हुए हुए, तो इसको स्टर कर लेते हैं अच्छी तरह। अब इन्हें स्क्वेयर्स पर लगा लेंगे। तो मैं इस तरह मसाला बहुत अच्छी तरह लग चुका है। थोड़ा थोड़ा फासला रखें बोटियों के दरमियान ताकि अच्छी तरह कुक हो जाए। इसी तरह बाकी की चिकन भी आप स्क्वेयर्स पर लगा लें। ये बिल्कुल रेगुलर वही तवा है जो जिस पर रोटी बनाई जाती है, इसी पे मैं ये कबाब बना रही हूँ। इस तरह ये कबाब इस पर रख दें और इसे कवर कर दें। जब ये एक साइड से कुक हो जाएंगे तो हम इनको फ्लिप कर देंगे। अब देख लेते हैं। ये देखें। अब इनको हम इनकी साइड्स चेंज कर देते हैं। इन्हें कुक होते हुए ऑलमोस्ट 1 मिनट हो चुके हैं।
और इस पे थोड़ा सा ऑयल लगा दें और इसे फिर कवर कर दें। अब इसे हटा देंगे और इन्हें अब हम फ्लिप कर देंगे। बहुत ज़बरदस्त। ट्वेल्व मिनट्स हो चुके हैं इनको कुक होते हुए। 3 to 4 मिनट और पकाएंगे और इसके बाद ये तैयार हो जाएंगे। ये अब बिल्कुल कुक हो चुके हैं। बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। ये तैयार हैं तो मैं अब इनको निकाल लेती हूँ। अब इन्हें हम थोड़ा सा स्टोव पर सेक लेंगे तो इस पर इसी तरह के मार्क्स आ जाएंगे जैसे कि ग्रिल किया है। इस पर ग्रिल मार्क आ चुके हैं। यहाँ पर मैं कोयला जो है वो बर्न करने के लिए रख दिया है क्योंकि हम स्मोक देंगे। और ये तैयार हो चुके हैं, ये देखें। और इस पर ये सब 4 मार्क आ चुके हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। अब इसी पर हम, क्योंकि हम स्मोक देंगे तो हम यहाँ पर रख के और इस पे थोड़ा सा हम देंगे ऑयल। और जैसे ही स्मोक शुरू होगा हम इसे कवर कर देंगे। 3 to 4 मिनट्स हम इसे इसी तरह रहने देंगे ताकि स्मोक जो है बहुत अच्छी तरह चिकन बिहारी बोटी पर आ जाए। अब इसे देख लेते हैं। बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है और बहुत ज़बरदस्त लग भी रहे हैं। तो ये अब हम इसको सर्व करने के लिए इस तरह सैलेड बिछा के आप इसे, और यहाँ पर मेरे पास लेमन का जूस है वो थोड़ा सा हम स्प्रेड करेंगे। आप इसे पराठों के साथ, नान के साथ, चपाती के साथ सर्व करें, बहुत मज़े की लगती है। मज़ेदार चिकन बिहारी बोटी तैयार है। ये कितनी ज़बरदस्त लग रही है और टेस्ट में भी बहुत ज़बरदस्त है। तो इसका बनाना कितना आसान है, स्पेशली जिनके यहाँ ओवन नहीं है या जिनके यहाँ बारबेक्यू नहीं है, वो इसको बगैर उस बारबेक्यू और ओवन के आसानी से घर पे तैयार कर सकते हैं। लेकिन जिनके यहाँ बारबेक्यू है या ओवन है तो वो इसको ओवन में भी बना सकते हैं। ये हमने इसको जिस तरह तवे पे बनाया था उससे इसकी लुक में और इसके टेस्ट में कोई फर्क नहीं आया। इसको देख के बिल्कुल नहीं लग रहा कि ये बारबेक्यू नहीं हुई है। तो आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें और मुझे अपनी फीडबैक दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग रिजवाना's कुकिंग। बाय फॉर नाउ।